क्या आपने कभी सोचा है कि पारिवारिक पालतू माना जाने वाला केकड़ा भी अस्तित्व में है? आज हम हर्मिट क्रैब के बारे में जानेंगे। हर्मिट क्रैब बहुत ही अनोखा जीव है। ये हमेशा अपना नया घर खोजता रहता है। इसका घर एक खाली घोंघे का खोल होता है। जब ये बड़ा होता है तो वो बड़ा खोल ढूंढता है। क्या आप जानते हैं कि हर्मिट क्रैब अदला बदली भी कर सकते हैं? ये समूह में रहते हैं और एक दूसरे का खोल साझा करते हैं। इनके दीर्घकालिक जीवित रहने का रहस्य इनके शेल का परिवर्तन है। इनकी देखभाल करना भी बड़ा आसान है। सही तापमान और नमी इनके लिए आवश्यक है। इनकी दिलचस्प आदतें हमेशा ध्यान खींचती हैं। अगर आप भी एक अनोखा पालतू चाहते हैं तो हर्मिट क्रैब आपके लिए उत्तम है। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।